Hello everyone, this is Akshata, your educator. I welcome you all on the platform of Global Online. So as we know friends, Global Online platform has launched a complete course for upcoming Maharashtra Law CET Entrance Examination 2023. And in this particular course, we'll be discussing the whole syllabus regarding this entrance examination. Before moving into the video friends, I'd like to tell you that in today's lecture, we'll be discussing the topic out of the logical reasoning named as seating arrangement. Okay, iske pehle bhi humne ek question dekha tha, iske regarding aaj ek dekhenge. Before moving into the video, let us discuss what are the complete course features, okay, of Global Online for Maharashtra Law CET examination. Here you'll be provided with the full syllabus live video lectures, full syllabus test series, 2000 plus MCQ question bank, full syllabus notes, and the course fees for the all above features is rupees 2000. Simply you can download the Global Online application for the enrollment of the course or contact us on this given WhatsApp number for subscription of the course. Okay, so 8179138413 is the number on which you can contact and get enrolled to the course. Global Online application is available on the Play Store, from where you can install the application. Once you install it, open the application, you will find such type of interface. In this particular interface, if you look downwards, there is an icon named as Store. You have to click on it, you will move to the page called as My Courses, where there is one search tab. In that search tab, you have to type CET. Once you will type CET, course along with the fees will be displayed downwards, and hence you can get enrolled to the course. Excluding Law CET course, we have courses for B.Ed. CET entrance examination, as well as for Maharashtra SET paper 1 and paper 2, we have different courses. Similarly, for CSIR NET paper 1 and paper 2, UGC NET paper 1 and paper 2 ke liye bhi humare paas jo hai courses available hai, and all these courses are bilingual. Okay, so anyone surrounding you, aapke colleagues, friends, jo koi bhi hai, agar ye preparation kar rahe exam ka, let them know about this particular platform so that they can score maximum marks in the examination and can have guaranteed selection. So before any further due, without any further due, let us begin with today's lecture. And in today's lecture, we'll be discussing a question of seating arrangement. Okay, as I have mentioned before, humne jo hai, do teen lectures lene uske upar. Also, yesterday's lecture actually, जो previous lecture था हमारा, उसके अंदर we have seen a linear arrangement वाला question, and in today's lecture we'll be seeing a circular arrangement वाला question. Okay, so here in case of circular arrangement, whenever you see the question, basically ऐसे जो members हैं उनको बिठाया जाता है. Okay, 6 members, 7 members, 10 members, depending upon the question. So question can be, someone, thus all the people who are sitting here, all they are facing center. Facing center वाला question आ सकता है. उसी के साथ साथ people facing outward वाला, facing outward, या फिर some people are facing outward and some people are facing towards the center, इसके basis के ऊपर question आ सकता है. Now let us read the question and let us understand कि इस particular circular arrangement के अंदर किसकी arrangement किस तरीके से की गई है. Read the question now, read the data given below and based on it answer the following questions. 6 girls, Pooja, Kimat, Riti, Shweta, Tejaswini and Vinita are sitting around a circular table. All of them are facing towards the center of the circle. So basically जो नाम दिए गए हैं, based upon that इनका seating arrangement दिया है, not based upon that, basically उनकी circular एक table के अंदर seating arrangement की गई है and all of them are facing towards the center. Okay, now based upon this given data, Tejaswini is not seating between the Kimat and Shweta. Shweta और Kimat के बीच में, श्वेता, look here now, श्वेता और for example this is the circular arrangement. Okay, Tejaswini is not sitting between the Kimat and the Shweta. If this is Shweta,
इफ दिस इज कीमत और दिस इज अ कीमत, इसके दो इन दोनों के अंदर कभी भी जो है तेजस्विनी नहीं आएगी, दोनों के बीच में तेजस्विनी इज नॉट गोइंग टू कम. एक तो श्वेता और कीमत के बाद तेजस्विनी आएगी, एक तो यहां आ सकती है या फिर यहां आ सकती है. क्लियर विद दिस? उनके बाद ही आएगी, उन दोनों के बीच में नहीं आएगी. पूजा सिट्स टू द लेफ्ट ऑफ विनीता. पूजा सिट्स टू द लेफ्ट ऑफ द विनीता. विनीता, इफ वी आर कंसिडरिंग दिस एज विनीता, विनीता के लेफ्ट में इज सीटिंग पूजा. ओके, उसके लेफ्ट में कौन बैठेगी? इनके लेफ्ट में बैठेगी पूजा जी. ओके, रीति इज अ फोर्थ टू द राइट ऑफ पूजा. रीति इज अ फोर्थ राइट ऑफ द पूजा. फोर्थ टू द राइट ऑफ पूजा. फोर्थ टू द राइट ऑफ पूजा. पूजा का राइट हैंड साइड देखना है पहले तो. ओके, फर्स्ट राइट, सेकेंड राइट, थर्ड राइट, फोर्थ राइट. तो यहां आएगी कौन? रीति. सो बेस्ड अपॉन ऑल द गिवन डेटा, लेट अस नाउ ट्राई टू मेक दिस सर्कुलर अरेंजमेंट क्वाइट अ क्लियर. ओके, पहली बात, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए आई विल टेक दिस. ऑल ऑफ देम आर फेसिंग टू दिस सेंटर. अगर कोई फेसिंग सेंटर कर रहा है तो उनका राइट लेफ्ट आपको समझ आना चाहिए पहली बात तो. ओके, राइट लेफ्ट समझ आना चाहिए. सिक्स गर्ल्स, पूजा, कीमत, रीति, श्वेता, तेजस्विनी, विनीता आर सीटिंग अराउंड अ सर्क्युलर टेबल. ऑल ऑफ देम आर फेसिंग द सेंटर. तेजस्विनी इज नॉट सीटिंग बिटवीन द कीमत एंड श्वेता. लेट अस कंसिडर दिस इज तेजस्विनी. ओके, सो यहां पे कीमत नहीं आएगी, यहां पे भी श्वेता नहीं आएगी. ओके, एक तो श्वेता और कीमत एक बाजू आजू बाजू आ सकते हैं यहाँ पे, दे कैन कम. सिमिलरली दे कैन कम यहाँ पे ऑल्सो. सो राइट नाउ द पोजिशन ऑफ दिस श्वेता एंड कीमत इज नॉट प्रेडिक्टेबल. ओके, सो लेट अस कीप इट एज इट इज, उसके ऊपर फोकस नहीं करना है. तेजस्विनी इज नॉट सिटिंग बिटवीन द कीमत एंड श्वेता बट समवन एल्स फ्रॉम द ग्रुप. तेजस्विनी जो है श्वेता और कीमत के तो बीच में नहीं बैठ रही है, बट समवन एल्स, बट किसी और के बीच में बैठ रही है. समवन एल्स फ्रॉम द ग्रुप, बट शी इज सीटिंग बिटवीन द समवन एल्स फ्रॉम द ग्रुप. ग्रुप के अंदर जो कोई भी रिमेनिंग पर्सन है उसके बीच में वो बैठ सकती है. क्लियर विद दिस? ओके, पूजा सिट्स टू द लेफ्ट ऑफ विनीता. अभी ये सॉल्व करके देखेंगे पूजा सेकेंड स्टेटमेंट के बेसिस के ऊपर. फॉर एग्जाम्पल दिस इज पूजा. पूजा के लेफ्ट में कौन है? विनीता. दिस इज हर लेफ्ट हैंड साइड, एम राइट? दिस इज पूजा राइट, दिस इज पूजा लेफ्ट. तो यहां पे आएगी विनीता, राइट? रीति इज फोर्थ टू द राइट ऑफ पूजा. फोर्थ राइट ऑफ द पूजा, राइट? फर्स्ट राइट, सेकेंड राइट, थर्ड राइट एंड फोर्थ राइट. तो यहां पे आ गई रीति. एज वेल एज इस पर्टिकुलर पूरे जो स्टेटमेंट है, इससे हम और एक चीज जो यहां पे निकाल सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं, दैट इज विनीता पूजा, ठीक है. दूसरी बात, हाउ मेनी मेंबर्स आर लेफ्ट? 1, 2, 3, 4, 5, 6. ऑल सिक्स आर डन. ओके, ऑल सिक्स आर डन, ठीक है. इसको थोड़ा सा अच्छे से अरेंज करूंगी मैं. यहाँ हो गई पूजा, पूजा के लेफ्ट में देर इज विनीता. ओके, नेक्स्ट पूजा के फोर्थ राइट, फर्स्ट राइट, सेकेंड राइट, थर्ड राइट एंड फोर्थ राइट. एम आई राइट? पूजा के पूजा सिट्स लेफ्ट ऑफ द विनीता. रीटा इज फोर्थ टू द राइट ऑफ पूजा. रीटा, एक सेकेंड, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड. ओके, सो राइट बोला है, नॉट लेफ्ट. यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, डू नॉट गेट कन्फ्यूज. ओके, सो पूजा सिट्स टू द लेफ्ट ऑफ विनीता. विनीता के लेफ्ट में देर इज पूजा, क्लियर. ओके, पूजा फोर्थ राइट, फर्स्ट राइट, सेकेंड राइट, थर्ड राइट
फोर्थ राइट, कितने मेंबर्स हो गए, गलत हो रहा है, एक सेकेंड थोड़ा डायग्राम जो है, पहले हम क्या करते हैं मेंबर्स निकाल के रखते हैं, एक दो तीन चार पाँच और इसको छः कर देते हैं, ठीक है, सिक्स मेंबर्स एज। सो यहाँ पे थी विनीता, विनीता जी, विनीता के लेफ्ट में देर इज पूजा, नाउ इट इज करेक्ट, ओके। नाउ पूजा के फोर्थ राइट को फोकस करना है, रीटी इज फोर्थ टू द राइट ऑफ पूजा, फर्स्ट राइट, सेकेंड राइट, थर्ड राइट और ये हो गया फोर्थ राइट, यहाँ पे आ गई रीटी। सो अगर फर्स्ट स्टेटमेंट हम पढ़ेंगे, अगर फर्स्ट स्टेटमेंट हम पढ़ेंगे ऑल ऑफ देम आर फेसिंग टुवर्ड्स द सेंटर, और दूसरी बात यहाँ पे दी थी तेजस्विनी इज नॉट सीटिंग बिटवीन द कीमत एंड श्वेता, अगर फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे ले लू पोजिशन, ओके किसका, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं लू तेजस्विनी का पोजिशन, ठीक है, तेजस्विनी का पोजीशन, तो यहाँ पे श्वेता आ सकती है या फिर कीमत आ सकती है, और else अगर मैं यहाँ पे तेजस्विनी को प्लॉट करूँ तो श्वेता और कीमत यहाँ पे आ रहे, ठीक है, तो वो गलत हो जाएगा। सो हियर यू हैव टू प्लेस तेजस्विनी एंड श्वेता, और श्वेता और कीमत यहाँ पे भी आ सकते हैं, सो दिस इज एन एम्बिग्यूटी वाला सिचुएशन, ठीक है। सो पोजीशंस क्लियर है, अभी विनीता के लेफ्ट में पूजा's फोर्थ राइट देर इज रिटी, तेजस्विनी जो है शी इज नॉट गोइंग टू कम इन बिटवीन श्वेता एंड कीमत, बट उसी के साथ साथ क्या दिया, शी इज गोइंग टू कम बिटवीन समवन एल्सेस, किसी के और दो लोगों के अंदर वो आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे तेजस्विनी इज कमिंग बिटवीन द विनीता और श्वेता या फिर कीमत, दोनों के बीच में आ सकती है, दोनों में से एक मेंबर जिनका पोजीशन हमें क्लियर नहीं, एक तो ये यहाँ पे आ सकता है या फिर यहाँ पे आ सकता है। सो बेस्ड अपॉन दिस पर्टिकुलर डायग्राम नाउ वी हैव एक्सट्रैक्टेड द पोजीशंस हु ऑल आर फेसिंग टुवर्ड्स द सेंटर, तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के बेसिस के ऊपर हमने डायग्राम निकाली, नाउ लेट अस सॉल्व द क्वेश्चंस टू द पर्टिकुलर आंसर, आप ही को सॉल्व करना है, आई विल ड्रॉ द डायग्राम ओवर हियर नाउ। Yes. Okay. So यहाँ पे लेना विनीता, उनके लेफ्ट में पूजा, पूजा's फोर्थ राइट, फर्स्ट राइट, सेकेंड राइट, थर्ड राइट एंड फोर्थ राइट, टेक इट एज रिटी, ओके। सो दिस आर द सिक्स मेंबर्स, सिक्स मेंबर्स के अंदर विनीता लेफ्ट दी पूजा एंड यहाँ पे फोर्थ राइट पूजा के रीटी बैठ रही है। दूसरी चीज़ यहाँ पे बताइए दैट तेजस्विनी इज नॉट गोइंग टू सिट इन बिटवीन बोथ मेंबर्स, दोनों मेंबर के बीच में नहीं बैठ सकती कीमत और श्वेता, तो तेजस्विनी अगर हम यहाँ लेंगे तो दूसरी बात हमें क्या पता चले, शी इज इन बिटवीन द विनीता एंड समवन फ्रॉम श्वेता और कीमत, श्वेता और कीमत की पोजीशन हमें प्रेडिक्ट नहीं कर पा रही है, हम नहीं कर पा रहे बिकॉज डेटा इज इनसफिशियंट ओवर हियर, ओके। सो नाउ यू कैन क्लियरली सॉल्व ऑल द क्वेश्चन, नाउ लुक हियर, हु सिट्स सेकंड टू द राइट ऑफ विनीता, विनीता के सेकंड राइट के अंदर कौन बैठ रहा है, यू हैव टू आंसर दिस क्वेश्चन, ओके। आपको प्रेडिक्ट करना था कि विनीता के लेफ्ट में पूजा बैठ रही है, ओके। दूसरी बात हमें क्वेश्चन में पूछा है सेकंड राइट में कौन आ रहा है, ये हो गया उसका फर्स्ट राइट, ये हो गया उसका सेकंड राइट, सो ऑप्शन नंबर 3 और 4 दैट इज श्वेता और कीमत, दोनों में से कोई भी एक बैठ सकता है मैम इन बिटवीन, सॉरी टू दी सेकंड राइट ऑफ विनीता, हु इज सिटिंग अपोजिट टू दैट ऑफ रीटी, रीटी के अपोजिट एग्जैक्ट अपोजिट में कौन बैठ रहा है, विनीता, ऑप्शन नंबर 2 विनीता। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाउ दिस 2 क्वेश्चंस ये आपको आंसर करना है, अगर आपको चाहिए तो मैं और एक बार ड्रॉ करके बताऊंगी, विनीता उसके लेफ्ट पूजा, पूजा के फोर्थ राइट देयर इज रीटी, यहाँ पे तेजस्विनी, श्वेता और कीमत की पोजीशन वी डोंट नो,
वी आर अनअवेयर ऑफ द पोजिशन ऑफ द श्वेता एंड कीमत. गॉट इट? सो यू हैव टू आंसर द क्वेश्चन नाउ, दैट इज हु सिट्स सेकेंड टू द लेफ्ट ऑफ पूजा. सेकेंड लेफ्ट के पूजा को कौन बैठेगा? एक तो हमें पता है दैट इज ये पूजा का लेफ्ट हैंड साइड है, ये हो गया फर्स्ट राइट, ये हो गया सेकेंड, सॉरी फर्स्ट लेफ्ट, और ये हो गया सेकेंड लेफ्ट. तो सेकेंड लेफ्ट के अंदर पूजा के कौन बैठ रहा है? रीति. हु सिट्स एग्जैक्टली बिटवीन द श्वेता एंड कीमत? श्वेता और कीमत के बीच में एग्जैक्टली कौन है? यू हैव टू आंसर द क्वेश्चन. सो कीमत और श्वेता का तो पोजिशन प्रेडिक्टेबल है नहीं, बट यहाँ पे हम बोल सकते कि अगर यहाँ पे श्वेता है तो यहाँ पे कीमत है, अगर यहाँ पे कीमत है तो यहाँ पे श्वेता है, दोनों में से कोई भी एक हो सकता है. तो इन दोनों के बीच में कौन है? इवन यहाँ पे मैंने मेंशन किया है, स्टिल मुझे चाहिए कि यू हैव टू राइट दिस आंसर इन द कमेंट सेक्शन एंड लेट मी नो. ओके, सो आज के लेक्चर के लिए इतना ही था, दैट वी हैव सीन द क्वेश्चंस फ्रॉम द टॉपिक ऑफ सर्कुलर अरेंजमेंट, जिसके अंदर हमने 6 सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन देखा. ओके, सो दिस वॉज एंड ऑफ टुडेज लेक्चर. थैंक यू फॉर वॉचिंग इट. इफ यू आर लाइकिंग द वीडियो एंड द कॉन्टेंट, प्लीज हिट द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब टू द चैनल. इफ देर आर एनी काइंड ऑफ डाउट एंड सजेशन, लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन. थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो. हैव अ ग्रेट डे एवरीवन. बाय.